सबसे पहले 1 लीटर दूध को गाढ़ा होने देंगे। अब 100 ग्राम अदरक को छीलकर उसे पानी से अच्छे से वॉश करके छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। अब अदरक को हम ग्राइंडिंग जार में बिना पानी डाले फाइन पीस लेंगे। अब एक पैन में 1/4 कप पोस्ता दाना लेंगे और उसे 1 मिनट सिम फ्लेम पे भून लेंगे। अब आधा कप सफेद तिल को भी रोस्ट कर लेंगे। इन दोनों को ठंडा करके हल्का दरदरा रहने तक ग्राइंड कर लेंगे। अब एक पैन में 50 ग्राम घी को गर्म होने देंगे, उसमें डाल देंगे पिसा हुआ अदरक। अब इसे सिम फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए भून लेंगे अदरक का पूरा मॉइस्चर खत्म होने तक। अब इसमें हम गाढ़े हुए दूध को डाल देंगे और पूरा दूध रिड्यूस होने तक इसे पका लेंगे। अब इसमें डाल देंगे 150 ग्राम कद्दूकस किया हुआ गुड़ को अच्छे से मिक्स करके इसे हम पका लेंगे जब तक कि घी रिलीज नहीं हो जाता तब तक। अब तिल और पोस्ते दाने के मिक्सचर को डालकर और 1/4 छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालकर इसे 1 मिनट सिम फ्लेम पर और पका लेंगे। इम्यूनिटी को बूस्ट करने वाला और हल्की सर्दी खांसी जुकाम को दूर करने वाला बहुत ही पौष्टिक और स्वादिष्ट हलवा बनके तैयार है। इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्ण।